हे गाइस वेलकम। सो टुडे हम लोग जो अनबॉक्स करने वाले हैं एक प्रोडक्ट को जो कि आंट ई स्पोर्ट्स का मैकेनिकल कीबोर्ड है। इस प्रोडक्ट को मैंने कुछ दिनों पहले ही मंगाया था, लेकिन मुझे सिंस टाइम नहीं मिला था तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया जाए इसका। सो पैकेजिंग वाइज देखा जाए तो बहुत अच्छा डिसेंट पैकेजिंग है। कुछ वैसे डेंट वगैरह कुछ दिखे नहीं मुझे पैकेज में। सो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं जल्दी से। तो जैसे ही मैं बॉक्स को ओपन करता हूँ तो मुझे अंदर देखने को मिलता है एक बिलिंग का इंफॉर्मेशन। इसको साइड में रखते हैं एंड इस बॉक्स में कुछ भी नहीं है, इस बॉक्स को भी साइड में रखते हैं। नाउ वी आर हियर विद द MK3400V2W आंट ई स्पोर्ट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। यहाँ लिखा हुआ है आपको मैकेनिकल प्रो बैकलिट गेमिंग कीबोर्ड फ्रॉम आंट ई स्पोर्ट्स। तो बहुत अच्छा कीबोर्ड है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप जो कि एक गेम है उसका एक फ्री कूपन आपको अंदर मिलता है। और यह बहुत अच्छा पैकिंग में आया है बॉक्स में, 1000 बार बोल चुका हूँ। एंड चलिए इसको ओपन करके देखते हैं कि अंदर जो सच में बाहर तो बहुत अच्छा है बट अंदर कैसा है। तो इस सील को ब्रेक करते हैं हम लोग। यार ये तो खुल ही नहीं रहा है। ओके, या फाइनली ओपन हो गया। सो दिस इज़ द कीबोर्ड गाइस। हाँ, तो मैं कुछ यू गेट सम फोम साइड में टू प्रोटेक्ट दिस कीबोर्ड, यू नो। लेट्स कीप दिस असाइड। और मेन कीबोर्ड को हम अभी साइड में रखते हैं। एंड जस्ट सी दिस थिंग्स, यू गेट दिस वारंटी कार्ड एंड ई स्पोर्ट्स का वारंटी कार्ड एंड यूज़र मैनुअल। आई डोंट थिंक कि किसी को नहीं पता होगा, बट या यू ऑल्सो गेस या कुछ वेलकम कूपन यू गेट दिस एंड ई स्पोर्ट्स का। एंड दिस इज़ द वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप का 1000 रुपीज़ का जो कार्ड है, इसको स्कैन करके गेम में आप यूज़ कर सकते हैं। सो लेट कीप दिस असाइड। और बाकी बॉक्स में कुछ नहीं है। वैसे अच्छा लगा मुझे इसका पैकिंग, कोई डिफेक्ट नहीं था। लेट्स गो विद दिस थिंग, द मेन कीबोर्ड। आपको ये कवर में मिलता है, जस्ट ओपन दिस। वाओ, व्हाट ए कीबोर्ड मैन। आपको सबसे पहले तो यार ये ब्रेडेड केबल्स मिलते हैं। अब पता नहीं आपको दिख पा रहा होगा कि नहीं पा रहा होगा, बट दिस इज़ द ब्रेडेड केबल्स जो कि बहुत अच्छा है। एंड या यू डोंट गेट दिस गोल्ड प्लेटेड USB कनेक्टर। ये गोल्ड नहीं है बिल्कुल भी, बट एनीवेज गाइस, आई थिंक दिस वाज अ गुड ऑप्शन। सो इसको ओपन करते हैं हम लोग पहले एंड कनेक्ट करते हैं अपने कंप्यूटर से। देखते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस है इस चीज़ का। ओके, साउंड वाइज तो बहुत अच्छा है यार। RGB बोला तो है, आई डोंट थिंक इट्स एन RGB कीबोर्ड। साउंड वाइज तो यार बीट कर जाता है। ओके, सो लेट्स क्विकली सी। इसको कनेक्ट करते हैं पहले तो। यार ये चीज़ मुझे पसंद नहीं आता यार, ये इतना एंटेंगल रहता है ना, मतलब इसको सीधा करने पर भी ये सीधा नहीं होता। दिस इज़ द थिंग दैट आई डोंट लाइक अबाउट ब्रेडेड केबल्स। बाकी तो यार ठीक है यार, अगर ये गोल्ड प्लेटेड दे देते तो फिर आई थिंक कनेक्शन में और बेटर होता, बट स्टिल ओके। पहले अब इसको हम कनेक्ट करते हैं अपने कंप्यूटर से।
यू गेट दिस थिंग, इसको खोल सकते हैं और इसको थोड़ा ऊंचा कर सकते हैं इस चीज़ को, इसको लॉक करके आप नो मेन बहुत ही अच्छा है। मतलब आई डोंट नो हाउ टू चेंज द लाइटनिंग, आई थिंक इस कंट्रोल प्लस फंक्शन या कुछ। बस यू ऑल्सो गेट दिस पैड जो कि बहुत अच्छा है। मतलब अब लिटरली इस वर्ल्ड ऑफ वर्शिप लिखा हुआ है इधर, एंड आप अपने हाथ को यहाँ रख सकते हैं तो आपको पेन नहीं होगा इस चीज़ में। गेट दिस ऑप्शन। बाकी काम तो बहुत अच्छे से कर रहा है एंड साउंड वाइज भी मुझे बहुत अच्छा लगा। तो इस कीबोर्ड में आपको 9 मोड्स देखने को मिलते हैं एंड यू कैन चेंज द मोड्स बाय क्लिकिंग दिस, टैपिंग दिस फंक्शन एंड INS। ये जो है INS, देखिए आप, पहला मोड है ये। इसमें आप कुछ भी की दबाते हैं तो यार उसका लाइट ब्लिंक होता है, विच इज़ प्रीटी गुड राइट। ऑसम, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है ये मोड, बिल्कुल मज़ा आ गया भाई। ओके सो दिस इज Alt F4, Alt F4, ओके WSD ये गेमिंग मोड। ओके सो इस तरह से कितना अच्छा लगता है, मीन्स आई रियली लाइक द फर्स्ट मोड। नाउ लेट्स चेंज द मोड। ये है गेमिंग मोड आई थिंक, इसमें आप जो भी गेमिंग की कीज़ वगैरह है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके सो फिर नेक्स्ट चेंज द मोड, यानी इसमें सारा जितना भी आपका लाइट है वो ब्लिंक होता रहता है एंड बहुत अच्छा लगता है देख के। इसमें आई थिंक इट्स लाइक ए स्पाइरल, आप देख सकते हैं स्पाइरल की तरह ये बिल्कुल जाता है। देखिए बिल्कुल मज़ा आ गया यार, मज़ा आ गया। आई एम नॉट इवन टचिंग द कीबोर्ड और स्पाइरल की तरह जा रहा है बिल्कुल। वाह, इसमें आपको कलर भी अलग अलग देखने को मिलता है। कि आई एम सॉरी फॉर द नॉइज़ गाइस, बट यहाँ एक्चुअली मेरा अभी कंप्यूटर इज रनिंग। अभी आपको वायलेट कलर मिला सेंटर में राइट। तो नाउ लेट्स मूव किया, नेक्स्ट में क्या कलर आपको मिलता है, या सेम कलर वायलेट। ओके नाउ लेट्स चेंज द मोड। या इसमें आपको रैंडमनेस देखने को मिलता है कि अलग अलग कीज़ जो है वो ब्लिंक हो रही हैं एट द सेम टाइम एंड विच ऑल्सो लुक्स रियली कूल मैन। दिस रात को स्पेशली इफेक्ट जो देखने को मिलता है इट्स ऑसम। ओके सो दिस इज़ द नेक्स्ट मोड, जिसमें आपको काइंड ऑफ, मतलब जब आप क्लिक करते हैं तो वहीं से आपका ब्लिंक होना स्टार्ट करता है। मैं एस्केप से दबाऊंगा तो उधर से वेव आता है राइट, इधर से दबाता हूँ तो उधर से उधर तक जाता है। ओके मिडिल से करता हूँ तो ऐसे ऊपर से आता है, देखिए ऊपर से जाता हूँ तो नीचे की तरफ आता है। ओके सो दिस इज़ द काइंड ऑफ वेव यू गेट। अब नेक्स्ट, ओके नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट मोड। सो दिस इज़ द नेक्स्ट मोड, इट्स काइंड ऑफ वेव थिंग। ये पहले वाले से बिल्कुल थोड़ा अलग है। ओके सो अगेन लेट्स गो टू द नेक्स्ट मोड। इसमें आपको एक स्पाइरल का, मतलब एक लेडर की तरह दिखेगा। ओके दिस इज ऑल्सो अ वेरी इंटरेस्टिंग मोड है। वाओ, ओके नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट मोड। इसमें आपको एक वेव की तरह दिखता है, जैसे एक वेव में होता है ना तालाब वगैरह राइट। तो हाँ, पानी में जिस तरह का वेव आता है उसी का तरह का वेव हमें यहाँ पर देखने को मिलता है बिल्कुल। लेट्स अगेन चेंज द नेक्स्ट मोड। तो इसमें आपको स्टेशनरी देखने को मिलता है, इट्स द लास्ट मोड आई थिंक। और इसमें सब कुछ स्टेशनरी है, मतलब देयर इज नो ब्लिंकिंग अवे, बस आपको सारे कीज़ फंक्शनली दिखते हैं आपको एक्चुअली। नाउ दिस वाज द एंड, एंड वही था जो मैंने स्टार्ट किया था। सो या साउंड वाइज आप सुन सकते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छा साउंड है। साउंड वाइज तो बहुत अच्छा है, मतलब मैं आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ। इसको खोलना बहुत आसान है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल आप देख सकते हैं। ओके आई एम सॉरी, ये देखिए ब्लू कलर का स्विच आपको देखने को मिलता है, ये कंपनी क्लेम करती है।
ब्लू कलर का स्विच आपको देखने को मिलता है। मैंने एस्केप का बटन अभी निकाल दिया और इसको निकालना बहुत आसान है गाइस, ये देख सकते हैं आप। लेट मी ऑन द लाइट। सो या दिस इज द स्विच यू गेट। ओके, तो इसका स्विच है, बिल्कुल इसका स्विच है। सो इसको आप क्लिक करके ऑन कर सकते हैं। ओके, सो इसको हम अभी इंसर्ट कर देते हैं। सो यू कैन सी कि यहाँ पर साइड में भी आपको मतलब लाइटनिंग देखने को मिलता है इस कीबोर्ड में, जो कि बहुत अच्छा है। लेट मी चेंज द मोड। शायद ये जो नहीं आप मोड चेंज करें बट डज नॉट मैटर, बिकॉज इसमें जो है ये जो है बिल्कुल चेंज नहीं होगा, ब्लू ही रहेगा। तो लेट्स गो टू द नेक्स्ट थिंग। यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है द लाइटनिंग विच लुक्स रियली कूल मैन। बहुत पसंद आया मुझे कीबोर्ड एंड फ्रैंकली बोल रहा हूँ, अगर आपको ख़रीदना है कीबोर्ड तो प्लीज़, अगर आपका बजट है तो अराउंड 3000 का बजट है तो गो विद दिस पीसी, गो विद दिस कीबोर्ड। इट्स अ वेरी बेस्ट कीबोर्ड यू कैन गेट अराउंड दिस प्राइस रेंज। सो ओके, सो दिस वाज द रिव्यू ऑफ आंट ई स्पोर्ट्स का गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड आप बोल सकते हैं। सो आई होप कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो।